ਜਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਧਾਰਨ ਯੂਰੋਪੀ ਆਲਮਨ ਕਈ ਜੇਮਸ ਪ੍ਰਿੰਸੇ ਪਹਿਲੋ ਯੂਰੋਪੀ ਆਲਮ ਹੋ ਜੈ ਬੰਬਈ ਮੇ ਰਹਿੰਦੜ ਪਿੰ ਸਿੰਧੀ ਵਪਾਰੀਨ ਜੇ ਬਦਲ ਸਾ ਸਿੰਧੀ ਬੋਲੀ ਜੋ ਅਭਿਆਸ ਕਰੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਮੇ ਸਿੰਧੀ ਗ੍ਰਾਮਰ ਲਿਖੋ ਜੇਕੋ ਹੁਣ 1825 ਈਸਵੀ ਮੇ ਬੰਬਈ ਮਾ ਸ਼ਾਇਆ ਕਰਾਇਓ ਇਨ ਖਾਂ ਪੋਏ ਵਿਲੀਅਮ ਹੈਨਰੀ ਵਾਟੇਨ ਵਿਸਾਰੀ ਵਾਟ ਵਰਤੀ ਹੂ ਬੰਬਈ ਮੇ ਫਾਰਸੀ ਜ਼ਬਾਨ ਜੋ ਤਰਜਮਾਨ ਕਰ ਸਕਿਓ ਹੁਣ ਵੀ ਬੰਬਈ ਮੇ ਰਹਿੰਦੜ ਸਿੰਧੀਅਨ ਜੀ ਮਦਦ ਸਾਂ ਸਿੰਧੀ ਭਾਸ਼ਾ ਜੋ ਅਭਿਆਸ ਕਰੋ ਐਂ ਸਿੰਧੀ ਗ੍ਰਾਮਰ ਐਂ ਸਿੰਧੀ ਸ਼ਬਦ ਸੰਗ੍ਰਹਿ ਤੇ ਹਿਕ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ 1836 ਮੇ ਕਲਕੱਤੇ ਮਾ ਸ਼ਾਇਆ ਕਰਾਇਓ ਇਨ੍ਹਾਂ ਬਿਨੀ ਮੇ ਸਿੰਧੀ ਭਾਸ਼ਾ ਫਾਰਸੀ ਲਿਖਾਵਟ ਮੇ ਆਏ ਸਨ 1843 ਮੇ ਜਦੋਂ ਈਸਟ ਇੰਡੀਆ ਕੰਪਨੀਅ ਜੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਫੌਜਨ ਸਰ ਚਾਰਲਸ ਨੈਪੀਅਰ ਜੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਸਿੰਧ ਜੇ ਆਖਰੀਨ ਹਾਕਮਨ ਮੀਰਨ ਟਾਲਪੁਰਨ ਖੇ ਮਿਆਣੀ ਵਟ ਜੰਗ ਮੇ ਸ਼ਿਕਸਤ ਡਿਨੀ ਐਂ ਸਿੰਧ ਮੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਹਕੂਮਤ ਜੋ ਪਾਲ ਵਿਧੋ ਤਦੇ ਕਿਨ ਫੌਜੀ ਅਮਲਦਾਰਨ ਸਿੰਧ ਮੇ ਰਹੀ ਸਿੰਧੀ ਬੋਲੀ ਜੋ ਅਭਿਆਸ ਕਰੇ ਉਨ ਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਮੇ ਤਹਿਕੀਕੀ ਮਕਾਲਾ ਲਿਖੀ ਸ਼ਾਇਰ ਕਰਾਇਆ ਅਹਿੜਨ ਅਮਲਦਾਰਨ ਮੇ ਫੌਜ ਜੋ ਕੈਪਟਨ ਜਾਰਜ ਸਟੈਪ ਸਭਨੀ ਖਾਂ ਮੋਗੋਲ ਖੜੀ ਹੋ ਹੁਣ ਜੋ ਜਨਮ 8 ਨਵੰਬਰ 1891 ਮੇ ਥਿਓ ਹੋ ਐਂ 32 ਸਾਲਨ ਜੀ ਨੰਢੀ ਉਮਰ ਮੇ 9 ਦਸੰਬਰ 1893 ਈਸਵੀ ਮੇ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਵਿਓ ਹੂ ਈਸਟ ਇੰਡੀਆ ਕੰਪਨੀ ਮੇ ਮੁਲਾਜ਼ਿਮ ਹੋ ਐਂ ਚਾਰਲਸ ਨੈਪੀਅਰ ਜੀ ਫੌਜ ਮੇ ਕੈਪਟਨ ਜੋ ਅਹਿਦੇ ਤੇ ਮੁਕਰਰ ਥਿਓ ਹੋ ਸਿੰਧ ਫਤਿਹ ਕਰਨ ਖਾਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਚਾਰਲਸ ਨੈਪੀਅਰ ਸਿੰਧ ਜੋ ਗਵਰਨਰ ਬਣਿਓ ਤ ਹੁਣ ਕੈਪਟਨ ਸਟੈਕ ਖੇ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਮੇ ਡਿਪਟੀ ਕਲੈਕਟਰ ਜੇ ਅਹਿਦੇ ਤੇ ਮੁਕਰਰ ਕਯੋ ਕੈਪਟਨ ਸਟੈਕ ਖੇ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤ ਹਿੰਦੀ ਉਰਦੂ ਵਗੈਰਾ ਬੋਲਣ ਜੋ 10 ਤਰਸ ਹੋ ਹੁਣ ਸਿੰਧ ਮੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਿੰਧੀ ਬੋਲੀ ਜੋ ਅਭਿਆਸ ਕਯੋ ਸਿੰਧੀ ਗ੍ਰਾਮਰ ਜੇ ਮੁਹਾਗ ਮੇ ਉਹਨਾਂ ਲਿਖਿਓ ਆਏ ਤ ਮੂੰ ਘਣੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਈ ਤ ਕੇ ਸਿੰਧੀ ਆਲਮ ਮੂੰਖੇ ਸਿੰਧੀ ਬੋਲੀ ਸਿਖਾਰਨ ਪਰ ਮੂੰਖੇ ਹਿਕੋ ਬਹਿਰੋ ਸ਼ਖਸ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਯੋ ਜੈਂਖੇ ਸਿੰਧੀ ਭਾਸ਼ਾ ਜੇ ਵਿਆਕਰਨ ਜੀ ਸੁਠੀ ਜਾਣ ਹੁਜੇ ਆਖਿਰ ਮੇ ਮੂੰ ਪੰਜ ਲੇਖ ਸਿੰਧੀ ਬੋਲੀ ਜੋ ਅਭਿਆਸ ਕਯੋ ਇਨ ਹੀ ਡਿਸਮ ਮੇ ਜੇਕੇ ਸਿੰਧੀ ਮੁੰਹਿੰਜੀ ਆਫਿਸ ਮੇ ਈਂਦਾ ਹੁਆ ਤਿੰਨ ਜੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਜੋ ਬਾਰੀਕੀ ਸਾਂ ਅਭਿਆਸ ਕੰਦੋ ਰਹਿਸਿ ਇਨ ਖਾਂ ਸਿਵਾਇ ਮੂੰ ਮਿਸ਼ਰਕੀ ਬੋਲੀਨ ਜੇ ਗ੍ਰਾਮਰ ਜੋ ਮੁਤਾਲੋ ਬਿ ਕਯੋ ਇਨ ਹੀ ਬਾਰੇ ਮੇ ਹੁਣਨ ਜੇਕੇ ਕਾਇਦਾ ਬਿਆਨ ਕਯਾ ਸੇ ਅਗਰ ਸਿੰਧੀ ਬੋਲੀ ਸਾਂ ਲਾਗੂ ਥਿਆ ਖੇ ਤ ਉਹ ਖਣਦੇ ਹੇ ਬਕਨ ਕਯਮ ਕੈਪਟਨ ਸਟੈਕ ਲਿਖਿਓ ਆਏ ਆਈ ਐਮ ਕਾਨਫੀਡੈਂਟ ਦ ਸਿੰਧੀ ਵਿਲ ਟੂ ਦ ਰੇਡ ਟੂ ਦ ਫਿਲੋਲੋਜਿਸਟ ਪ੍ਰੂਵ ਅ ਮੋਰ ਇੰਟੈਂਸੀਫਾਈਂਗ ਸਟੱਡੀ ਦੈਨ ਦੈਟ ਆਫ ਮੈਨੀ ਆਫ ਦ ਅਦਰ ਇੰਡੀਅਨ ਡਾਇਲੈਕਟਸ ਦ ਹੈਬਿਟ ਆਫ ਅਫਿਕਸਿੰਗ ਸਾਇੰਸ ਟੂ ਦ ਵਰਡਸ ਇਨ ਲਿਊ ਆਫ ਦ ਪ੍ਰੋਨਾਊਨਸ ਐਂਡ ਦ ਪ੍ਰਪੋਜੀਸ਼ਨਸ ਗਵਰਨਿੰਗ ਦੇਮ ਦ ਰੈਗੂਲਰ ਫਾਰਮ ਆਫ ਦ ਪੈਸਿਵ ਵਾਇਸ ਦ ਯੂਜ ਆਫ ਇੰਪਰਸਨਲਸ ਦ ਰੀਡੁਪਲੀਕੇਟਡ ਸੈਗੂਅਲ ਵਰਡਸ ਐਂਡ ਅਦਰ ਪੁਆਇੰਟਸ ਵਿਚ ਦ ਲਰਨਰ ਵਿਲ ਮਾਰਕ ਐਜ ਹੀ ਪ੍ਰੋਸੀਡਸ ਗਿਵ ਟੂ ਇਟ ਬਿਊਟੀਜ ਡਿਸਟਿੰਕਟ ਫਰੋਮ ਮੋਸਟ ਇੰਡੀਅਨ ਲੈਂਗੁਏਜਿਸ ਮੂੰਖੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆਏ ਤਾਂ ਸਿੰਧੀ ਭਾਸ਼ਾ ਜੋ ਅਭਿਆਸ ਭਾਸ਼ਾ ਵਿਗਿਆਨ ਲਾਇ ਬਿਨ ਕੇਤਰੀ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਭਾਸ਼ਾਉਣ ਦੇ ਅਭਿਆਸ ਜੀ ਭੇਟ ਮੇ ਵਧੀਕ ਦਿਲਚਸਪ ਸਾਬਿਤ ਥੀਂਦੋ ਜ਼ਮੀਰਨ ਐਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਂ ਲਾਗੂ ਹਰਫ ਜਰ ਜੇ ਬਦਿਰਾ ਲਫ਼ਜ਼ਨ ਜੇ ਆਖਿਰ ਮੇ ਪਛਾੜੀਨ ਜੋ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਮਣੀ ਪ੍ਰਯੋਗ ਜੇ ਪਛਾੜੀਨ ਜ਼ਰੀਏ ਇਜ਼ਿਆਰ ਭਾਵੇ ਪ੍ਰਯੋਗ ਐਂ ਮਿਟਿਨ ਪ੍ਰੇਰਣਾਰਥਕ ਕ੍ਰਿਆਉਣ ਜੋ ਇਸਤੇਮਾਲ ਐਂ ਬਿਯੂੰ ਘਣੇ ਖ਼ਾਸੀਅਤੂੰ ਜੇਕੇ ਹਿਨ ਭਾਸ਼ਾ ਕੇ ਸਿੱਖੰਦੜ ਕੇ ਅਗਤੇ ਵਧਣ ਦੇ ਮਾਲੂਮ ਥੀਂਦੀਆਂ ਉਹ ਅਹਿੜੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਆਹਿਨਿ ਜੇਕੇ ਸਿੰਧੀ ਭਾਸ਼ਾ ਕੇ ਹਿਕ ਨਿਰਾਲੀ ਨਜ਼ਾਕਤ ਅਤਾ ਕਨਿ ਥੀਓ ਕੈਪਟਨ ਜਾਰਜ ਸਟੈਕ ਐਂ ਮੇ ਦਾ ਕੁਖਨ ਸਾਲ ਰਹੋ ਇਨ ਦੌਰਾਨ ਸਿੰਧੀ ਭਾਸ਼ਾ ਜੋ ਅਭਿਆਸ ਕਰੇ ਹੁਣ ਹੇਠਾਂ ਕਿਤਾਬ ਤਿਆਰ ਕਰੇ ਸ਼ਾਇਰ ਕਰਾਇਆ ਐ ਗ੍ਰੈਮਰ ਆਫ ਸਿੰਧੀ ਲੈਂਗੁਏਜ 1849 ਮੇ ਬੋਂਬੇ ਮਾਂ ਐਂ ਡਿਕਸ਼ਨਰੀ ਆਫ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਹਿੰਦੀ 1849 ਬੋਂਬੇ ਮਾਟੀ ਗੋਸਪੇਲ ਆਫ ਸੈਂਟ ਮੈਥਿਊਸ ਸਿੰਧੀ ਟਾਈਮਸ 1850 ਐਂ ਡਿਕਸ਼ਨਰੀ ਆਫ ਸਿੰਧੀ ਐਂਡ ਇੰਗਲਿਸ਼ 1855 ਬੋਂਬੇ ਮਾਟੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇਵਨਾਗਰੀ ਸਿੰਧੀ ਲਿਪੀ ਮੇ ਆਏ ਇਹ ਦਰਸੀ ਕਿਤਾਬ ਤੌਰ ਚਰਚ ਮਿਸ਼ਨ ਤਰਫ਼ਾਂ ਜਾਰੀ ਕਰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਕੂਲਾਂ ਮੇ ਪੜ੍ਹਾਇਓ ਵੇਂਦੋ ਹੋ ਡਿਕਸ਼ਨਰੀਅਨ ਐਂ ਗ੍ਰਾਮਰ ਦੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਮੇ ਬਿ ਕੈਪਟਨ ਜਾਰਜ ਸਟੈਕ ਦੇਵਨਾਗਰੀ ਸਿੰਧੀ ਕਿਤਾਬ ਆਉਂਦੀ ਆਹੇ
हुन जे वीचार में सिंध में जेके यूरोपिया मंदार मुक़ररु थियलु हुआ उहे देवनागरी लिपीअ खां अॻे ई वाक़ुफ़ु हुआ। इन करे हू हिन लिपीअ ज़रिए सिंधी ॿोली जल्दी सिखी सघंदा। साॻीअ तरह हू लिख पढ़ में ऐं तालीम जे खेत्र में सिंधी ॿोलीअ लाइ हट वाणका या सिंधी लिखावट कतब आणण जे लाइ जो हो। संदसि वीचार हो त लिखावट में सिंधी ॿोलीअ जो निरालो ऐं अलॻि वजूद क़ाइमु करे सघंदो। इन ई लिखावट खे हुन कुझु सुधारा वाधारा करे सभिनी स्वरनि मॉवेल्स लाइ मात्राऊं तयारु कयूं। 1853 ईस्वी में जॾहिं सिंधी ॿोलीअ लाइ लिखावट मुक़ररु करण जो सुवाल बहस हेठि आयो तॾहिं बि हुन इन ई सिंधी लिखावट खे अपनाइण लाइ कामेटी अॻियां पंहिंजा वीचार रखिया। 19वीं सदीअ जे पोएं अध वारे अरसे में अंग्रेज़ीअ में सिंधी ग्रामर ऐं डिक्शनरियुनि में जेके अहम किताब शाया थिया से हिन रीत आहिनि। डॉक्टर अर्नेस्ट ट्रम्प ग्रामर ऑफ द सिंधी लैंग्वेज कंपेयर्ड विद द संस्कृत प्राकृत एंड द कोग्नेट इंडियन करियूं त असांखे व्याकरण जे लिहाज़ खां सिंधीअ खे उन्हनि में पहिरियों नंबर ॾियणो पवंदो। अॼुकल्ह जी मराठी हिंदी पंजाबी ऐं बंगालीअ जी भेट में सिंधीअ जो प्राचीन प्राकृत सां वधीक वेझो रिश्तो आहे। सिंधी ॿोलीअ व्याकरण जा घणेई रूप अञा ताईं साने रखिया आहिनि जिन खे ॾिसी संदसि भेनर ॿोलियूं भल साणो सिरी सघनि। लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया ग्रेटसन पंहिंजे किताब लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया में जेकी व्याकरण जी रूपरेखा पेश कंदे कैप्टन जॉर्ज स्टैक अर्नेस्ट ट्रम्प जे सिंधी ग्रामर तां तमामु घणी मदद वरिती आहे। हुन इन ई सिलसिले में घुरबल हंधनि ते हवाला पिण ॾिना आहिनि। हाणे ॾिसूं त 19वीं सदीअ में सिंधी आलिमनि इन खेत्र में केतिरो योगदान ॾिनो आहे। सावणदास थदाराम मीरचंदाणी पहिरियों सिंधी आलिम हो जंहिं 1854 में सिंधी व्याकरण लिखी शाया करायो। इहो किताबु दर्सी किताब तौरु स्कूलनि में लॻल हो। हुन ॿिया बि दर्सी सिंधी किताब तयारु कया जेके 19वीं सदीअ में सिंध जे स्कूलनि में पाया वेंदा हुआ। इन खां सवाइ हू अंग्रेज़ी सिंधी डिक्शनरी तयारु करण में पादरी शर्ट सां गॾु बि शामिलु हो जेका 1879 में कराचीअ मां शाया थी। इन ई डिक्शनरीअ में सिंधी ॿोली उन ई सूट खतीअ में आहे जेका 1853 में मुक़ररु कयल कामेटीअ तयारु कई हुई। जमटमल नारूमल वसणाणी 1860 खां वठी 1926 19वीं सदीअ जो ॿियो आलिम हो जंहिं नओं सिंधी व्याकरण नाले किताबु लिखी 1892 शाया करायो। इन किताब में हुन व्याकरण जा इस्तलाह अरबी फारसी बदिरां संस्कृत वारा कतर वांदा आहिनि। हुन पोइ 1906 में सिंधी व्युत्पति कोश बि तयारु करे शाया करायो जेको दर्सी किताब तौरु स्कूलनि में पाढ़ियो वेंदो हो। उन साल में ई दयाराम वसणमल मीरचंदाणीअ जो तयारु कयलु सिंधी ग्रामर शाया थियो जेको 47 ताईं सिंध जे स्कूलनि में दर्सी किताब तौरु मुक़ररु थिए थो। इन ई खेत्र में पोइ भेरूमल बैरसन नागवाणीअ ऐं मिर्ज़ा गिरजन जा लिखियल तहक़ीक़ी मकालात घणेई आहिनि पर हुन जो नालो लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया जे करे मशहूरु आहे ऐं अमर रहंदो। इहा सर्वे कलकत्ते जी गवर्नमेंट प्रेस ठाहे वई हुई। इन ई सर्वे जो ॿियो छापो फोटो ऑफसेट ज़रिए 1898 में मोतीलाल बनारसीदास जवाहर नगर दहलीअ तरफ़ां शाया कयो वियो आहे जंहिंजे कंप्लीट सेट जी क़ीमत 1250 रुपया आहे। इन ई सर्वे जिन में हिंदीअ में पिणु तर्जुमो कया विया आहिनि। इन जो 8 वॉल्यूम जंहिंमें सिंधी ऐं लहंदा ॿोलियुनि जो जाइज़ो वरितलु आहे उनजो सिंधीअ में तर्जुमो प्रोफेसर डॉक्टर गंभीर हुसैन कयो आहे। इहो वॉल्यूम सिंधी लैंग्वेज अथॉरिटी हैदराबाद सिंध तर्फ़ां साल 2000 में शाया थियो। इन जो सिंधीअ जो नालो आहे बरसगीर जे ॿोलियुनि जो लिसानियाती जाइज़ो। जिल्द 8 हिंद आर्याई ख़ानदान उतर ओल वारो सिंधी अलहंदा जनम समूरी सर्वे जो इख़्तिसार प्रोफेसर सिद्धेश्वर वर्मा टिनि भाङनि में अंग्रेजी विधो आहे जेको 1972 में शाया कयलु आहे।
Prakashaka Vishwara, Vishweshwaranand, Institute of Sanskrit and Indological Studies, Punjab University, Sadhu Ashram, Hoshiarpur, Punjab. Asloki Survey Jaka Grierson, Calcutta, Matsabai Padri, Kuo Arasa Tanaweka, Uni Swatavian Tai, Yaran Jildan Meshaya Dalai. उन्हें किन जल्दन या टे चार भागा पेड़ आए उन्हें जब तब सीवे हैं दरी हैं नाइन्थ के ना कि दिस टाइम से दी और नाइन्थ के तो आप अरे नाउ पे उसका बिचड़ो टोल आप ना क्लासिफिकेशन है क्लासिफिकेशन हाँ नाइन्थ बिचड़ो इन बाद इन किताबों ने मकालन जिले स्टूडेंट लाए जिनके आधार पर सिंधी भाषा जो बयान कर रहे आए देर सन सिंधी लिखावट जा चार्ट पढ़े ना है जेक उन कैप्टन जार्ज स्टैक जो ग्रामर तक है आए ना इन्हें ये बाबत उन आवाला पढ़े ना है सिंधी भाषा जो लिखने लाये जेक लिखावट उनका तब बचन अच्छी रही माये ना से आए देवनागरी अरबी फारसी गुरमुखी ऐसे सिंधी लिखावट दर जैसे हटवार के पढ़ चवन था इन जा छोटा नमूना सिंध जे अलग अलग अंदर के पूरा हो जाए जिन में खुदाबादी खोज की लड़ाई शिकारपुरी साकरू वगैरह शामिल है इन्हें अखरन के लुंडा अखर पढ़ चाहिए तो कैप्टन जार्ज स्टैक ने ये लिखावट में सुधार आए उन्हें में स्वरण लय मात्राओं का तबाने ब्रिटिश सरकार के नई लिखावट के वायफे में आने लय सिफारिश कई हुई सिंधी ग्रामर जी रूपरेखा ॾियण खां पोइ आख़िर मंग्रियरसन सिंधी भाषा जे लिखण जा नमूना पिणु ॾिना आहिनि उन खां पोइ सिंधी उपभाषाउनि जा चूंड लफ़्ज़ ऐं जुमिला माना सिहत अंग्रेज़ीअ में ॾिनल आहे इन में शक न आहे त ग्रियरसन अर्नेस्ट ट्रंप ऐं कैप्टन जॉर्ज स्टैक जे ग्रामर तां घणी में घणी मदद वरिती आहे सिंधी भाषा जूं ख़ासियतूं ग्रियरसन सिंधी ग्रामर जी रूपरेखा 96 सुफ़न में पेश कई आहे हिते वक़्त खे ध्यान में रखंदे इन जो सार ॾियणु मुमकिन न आहे इन करे ग्रामर जे लिहाज़ खां सिंधी भाषा जूं जेके ख़ासियतूं आहिनि फ़क़ति उन्हनि जो ज़िक्र कजे थो ध्वनि विग्रह सिंधी भाषा जे आवाज़ सिरिश्ते में 10 सुर ऐं 41 व्यंजन ध्वनि तत आहिनि इन जो मुख्य सबबु इहो आहे त सिंधीअ में हिकु तरफ़ चार चूसणा व्यंजन आहिनि जय ड ग व त ॿिए तरफ़ अरबी फारसीअ ते असर करे चार जयकेदार व्यंजन ॿी कंहिं बि भारतीय आर्य भाषा में एतिरा तत्व न आहिनि ध्वनि तत यानी उहे आवाज़ जेके लफ़्ज़ जी माना में तब्दील आणण जी ताक़त रखनि था स्वर अ आ ए ओ औ ऐं व्यंजन कख ग गिला गिला गारो गारो बार बार बिलो बिलो जारो जारो जाम जाम दाई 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 पद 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 खामी खामी गम गम खामी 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 गम गम जारी जारी फिदा फिदा सिंधी में पंजे अनुनासिक व्यंजन ध्वनि तत्व आहिनि मंगी मनी मनी मणी ममी मंग मन मण मन मम इहे न ऐं न कंहिं ॿीअ ॿोलीअ में ॿिनि स्वरनि जे विच में ख़तमु न ईंदा आहिनि सिंधीअ में घणो करे लफ़्ज़ कंहिं न कंहिं स्वर ते ख़तमु थियनि था ॿी ईसवी सदीअ जे आसपास भरत मुनीअ पंहिंजे नाट्यशास्त्र नाले ग्रंथ में नाटक कला ऐं रंगमंच जो तफ़सीलवार बयानु कयो आहे उन में हू नाटक लिखंदड़नि खे हिदायत कंदे चवे थो शब्द भंडार वो हे मवर 14 14 पे थे ओके पे ले दी सब पढ़ो लाश कराया उसे ओके पे ले दी हे मवर सिंध सवीरान ये जना समाश्रता तो कार बहुला लास्ट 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 भाषाओं प्राकृत वाले मंदिर में हुई प्राकृत छोटे पे जंदे दादी बाबा उन वट अरबी ना है उन वट देवनागरी है मैडम वट तो नंबर प्राकृत का कोई अपभ्रंश वाली मंजिल में पेड़ भारत या आर्य भाषाओं में स्वर में पूरा थे वाला लफ्ज घने तादाद में मिलन था उन में ओ ए ओ स्वर जी घना या है पुराने राजस्थानी गुजराती या मराठी ये
जेकेन बोलन जे में हाणो के रूप में बदल चुका है पर असन जी सिंधी भाषा अड़ी भाषा है जै भरत मुनि वाले जमाने का वटी ओ ए ओ सुर में खत्म थिन लफ्जन के अन्या ताई पाण वट सांगे रखा है जे लिखण पढ़ण सुमण गायन नचण अचण वणण राम किशन गोविंद नानक अकबर घोड़ो कुत्तो मिलो दिलो पलो खाधो गागो बाबो सिंधी बोलीअ में लफ़्ज़नि खे स्वरनि में ख़तमु करे उचार करण जी एतिरी त घणी आदत आहे जो अंग्रेज़ी अरबी फारसी वग़ैरह ॿोलियुनि जा उधारा वरितल लफ़्ज़ जेके असांजी भाषा में जज़्ब थी विया आहिनि उन्हनि जा उचार पिणु असीं अ उ ए स्वरनि मां को न को सुर आख़िर में लॻाए उचारींदा आहियूं जीअं त ज़ाल ज़बान ख़बर आदत अ वारा आहिनि अस्पताल बैंक ट्राम ए बरसात बारिश कोशिश बाज़ार नर्स ओ कारीगर औलाद जानवर डॉक्टर लफ़्ज़ जे आख़िर में को नंढो स्वर लॻाए उचार करण जी आदत असांजी सिंधी ॿोलीअ जे व्याकरण जो हिकु अहम हिसो बणिजी चुकी आहे इन करे असांजी गर्दान जिन्स वग़ैरह जो दारो मदार पिणु लफ़्ज़ जे आख़िरी हिसे में ईंदड़ स्वर ते आहे मिसाल त पुफाट मुज़र पुफाट मोरिस मासात मुज़र मासात मोरिस अॼुकल्ह सिंध तौरी भारत में ॿियनि ॿोलियुनि जे असर दबा नौजवान पीढ़ीअ जा सिंधी लफ़्ज़ जे आख़िर में ईंदड़ नंढे स्वर जो उचार अक्सर नथा कनि जीअं बहुवचन अरजम पीउ पीअर भाउ भाउर भेण भेनर भेनरू धीअ धीअर धीअर व्याकरण में इन ई रूप खे बेक़ाइदे लेखियो वियो आहे पर तारीख़ी ओसर जे ख़्याल खां इहे रूप संस्कृत ऐं प्राकृत जे नेमनि मूजिबि आहिनि संस्कृत में पितृ पिता रूप बहुवचन में आहे पितरह माउ जे लाइ संस्कृत में लफ़्ज़ आहे भाउ जे लाइ संस्कृत में लफ़्ज़ आहे भ्रातृ उनजो बहुवचन आहे भ्रातृ प्राकृत में इहे रूप आहिनि पेरा भाउरा इन ई तर्ज़ ते सिंधीअ में इहे रूप कुझु तब्दील सां आया आहिनि इन ई मुताबिक़ भेनर ऐं नुंहर रूप सिंधीअ में ठाहिया विया आहिनि जेके खोटी मुनासिबत पास एनोलॉजी जा सुहिणा मिसाल आहिनि सिंधीअ में आम तौर इसम संज्ञा जी हालत आम पुठियां हर जर पोस्ट पोज़ीशन लॻंदो आहे जीअं त ॻोठ मां ॻोठ में ॻोठनि मां ॻोठा ॻोठऊं ॻोठ ॿारहें बचे हंधे माॻे वग़ैरह रूप पिणु असांजे ॿोलीअ में आहिनि जेके संस्कृत प्राकृत अपभ्रंश जे नेमनि मूजिबि इस्म में पछाड़ी लॻाए ठाहिया विया आहिनि गोष्ठे गोष्ठार्थ कर्मणी प्रयोग भावे प्रयोग सभिनी भारतीय आर्य भाषाउनि में अॼुकल्ह मुख्य फहिल जे पुठियां मददगार फहिल लॻाए ठाहियो वेंदो आहे जीअं त चोर पकड़े गए कर्मणी प्रयोग आहे अब यहां बैठा जाए तो अच्छा भावे प्रयोग पर सिंधी में मुख्य क्रिया में इज ज लॻाए पिणु ठाहियो वेंदो आहे ख़तु लिखिजे लिख जमा इज जमा ए कंहिंखे बि न मारिजे मार इज ए अॼु घुमणु हलजे त सुठो हल इज ए इहो नमूनो संस्कृत भाषा वारो आहे जेको सिंधीअ पाण ज़मीरी पछाड़ी जे विच में बि फ़र्क़ु उहो लास्ट पहिरां जेका आहे न गर्दानी पछाड़ी ऐं ज़मीनी पछाड़ी जे विच में फ़र्क़ु थिए उहो विच में फ़र्क खे ध्यान में रखी मुंहिंजे लाइ में ज़मीर पछाड़ीअ जे लाइ गॾियल ज़मीर या ज़मीर मुतसल इस्तलाह कत वारणु बहितरु आहे इहे सूरत में ॿिन्ही जे विच में एतिरे क़दुरु ग़लति फ़हमी पैदा थिए थी जो ख़ुदि ग्रेसन ऐं भेरूमल महरचंद आडवाणीअ जहिड़ा आलिम मुंझी पिया आहिनि ऐं हुननि ॿिन्ही क़िस्मनि जे पछाड़ियुनि खे गॾे हिकु ई हंध ते बयानु कयो आहे गॾियल ज़मीर पहिरियों पछाड़ीअ जे
सूरत में लगाए गड़ियल जमीन इस्तेमाल करण जो सृष्टो एतरो त बे पेचीदो आहे जो खुद सिंधी बि उन में अक्सर ग़लतियूं पिया कनि। ॿिनि ॿोलियुनि वारा शागिर्द जॾहिं सिंधी ॿोली सिखनि था तॾहिं उन्हनि उन ई सृष्टि खे आसानीअ सां सम्झी रखा। डॉक्टर मुरलीधर जेटले जो आलमाणो मकालो असां सभिनी ॿुधो। वसी ॼाण ॾींदड़ हिन तहक़ीक़ी मकाले में सभ खां पहिरीं इहो ॼाणायल आहे त सिंधी भाषा जे ग्रामर ऐं डिक्शनरियूं तयारु करण जी शुरूआत 19वीं सदीअ जे विच धारे यूरोपी विद्वाननि कई, जिन मां घणे में घणो योगदानु कैप्टन जॉर्ज स्टेक जो हो, जेको 32 सालनि जी नंढी उमिरि में 9 डिसंबर 1823 ईस्वी में डिस्कसेंट जो ई रोल थो कयां, पर अलाए छो तव्हांखे नथो वणे एतिरो घणी बर्दाश्त कयो भई कॾहिं कॾहिं कंहिंखे कबो बि आहे, बर्दाश्त करणो पवंदो। सही उषा सर सुत कोंदव जेका तां चवंदे चार लाइन पढ़ी छे रिपीट न कयो जेको तमा नई कोई आपली तां जो ओपिनियन अगते हिंदी का नई हिंदी का पुरानी हिंदी मुखे हुन एक मकाले ते ही गलानो आ मां मकाले ते पदो गला मां ने का बाहर वणा कोंदो बिल्कुल ठीक है। या बुधाई मां त जॉर्ज स्टेक जेको 35 सालन जो हो गया बाबा सब डॉक्टर आयो आरे ता गलाई रा इहो पंटी मतिलबु महिरबानी करे थोरी सीरियस मेंटेन करियो। जेकी असां इहा मज़ाक कई आहे न हुन महीने जो सॼो पूरो थी वञे। सभिनी खे अर्ज़ु आहे महिरबानी पहिरीं ॻाल्हि त हिननि जेका कई आहे त भई हिन हट वाणकीअ में सुधारा बि कया जॉर्ज स्टेक ऐं उन मात्राऊं बि ॾिनियूं, भई सरकार सां लिख पढ़ बि कयईं त भई हिन लिपीअ खे स्टैंडर्ड सिंधीअ जी लिपी डिक्लेयर हट वाणकीअ खे। पर बदकिस्मती या ख़ुशकिस्मती जेको सम्झो, इहा ॻाल्हि गवर्नमेंट आहे उन टाइम जी जे अंग्रेज सरकार आहे उन न मञी, जेकॾहिं इहो थिए हा त उन सां वॾो पॉलिटिकल परिणाम हुजे ख़्याल में। मकाले में मिस्टर ग्रियर्सन जे जीवन कार्यनि ते विसाईंदड़ रोशनी विधी आहे। तव्हां तकड़ में कोन हूंदो ऐं हिननि लिस्ट ॾिनी आहे जेके सभिनी ॿोलियुनि जूं भारत जे ॿोलियुनि जा जेके वॉल्यूम्स निकिता आहिनि
उन्हें वॉल्यूम्स की डिटेल दिनी है तो हर वॉल्यूम में पार्ट वन टू थ्री जो असो अठो नंबर जुल्द आज भाग आई सिंधी पुठा लहंदा वो सजा डिटेल इन में इन मकाले से ही तो उन्हें ग्रियर सर सुबह पहले तो लिखो तो महाभारत मुताबिक सिंधी भाषा सिंधु सौवीर सौ सिंधु सौवीर के रहाक की बोली हुई भाषा हुई यह इंडो आर्यन कुटुंब की बोली है जैमें लहंदा भी शामिल है सिंधी भाषा भारत के उत्तर ओलह वाले ग्रुप में अचे थी इन ग्रुप की भाषा उत्तर ओलह सरहद इलाके के दारवी ए पिशाची जाम पिशाची भाषा का वाक्य रखा है जिनमें कश्मीरी अहम है صاف ہے کہ سندھی بھاشا کی رشتہ داری دار بھی ہے پیشات یا پیشات وہ صحیح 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 وہ بو دو بندہ بغیر نے کرے ماں پٹ تے اٹن تو ونجا تا اگتے ودا دا دا کنٹینیو ہن اپ بھاشا میں بدھائی دے اپ بھاشا ہوں کل چھ بدھائی ہیں جے چار تے سندھ میں رہندڑا ہیں اے ب جے کہ سندھ کا باہر با ہیں اسا جو سندھی جی اپ بھاشا ہوں चार आने उत्तर जी सिरेली अशराइती सिंध जे विच वारे इलाके जी विचोली स्टैंडर्ड सिंधी भाषा याद जी उपभाषा दक्षिण सिंध जी लाड़ी उपभाषा दक्षिण ओभर सिंध जी थर रेगिस्तान वारे इलाके वारी थरेली थरेची या थरेली या थरेची उपभाषा ए ब जे के लिपियो ऐसा जो उपभाषा हुआ है एकड़ी त सिंध जे ओले में लस वेले कला तलाक जी लासी उपभाषा ए एकड़ी कच्छ काठा वाले इलाके जी कच्छी उपभाषा लिखावटन जे बारे में उन टाइम ते जने किताब लिखी तरे अरड़ा लिपियो लिखावट हलंदी उन में देवनागरी अरबी फारसी गुरमुखी ए 14 ये जे हटकाई जा तरीका ये स्टाइल्स हुयो एक सदी अग अदब की हालत के बारे में जिक्र इन किताब में कल तो भाई सिंधी अदब की जानी ने लिखा है तो सिंधी जो लिखल अदब तमाम थोड़ा है उन में भी छपियो तमाम घट आ ग्रियर्सन लिखो इन किताब में अलबत्त एतरो जरूर चवे तो 17वीं सदी आखिर में 18वीं सदी की शुरुआत में अब्दुल लतीफ की शायरी फली फूली तर्जुमन बाबत भी इन अंग्रेजन वारा तो तर्जुमा बुधाया पर जो कुरान जो एतरा सौ साल पैरी जो वो इन में किताब में दिखाय को ग्रियर्सन उन जिक्र न मैं पढ़ो है ना वो किताब पे ये मैं ये लिखो बढ़िया टे सौ इकटी पेज आ ग्रियर्सन जो किताब बढ़िया है अंग्रेजी में सिंधी ग्रामर की रूपरेखा 96 सुफन में दिनी पर साई जन डॉक्टर मुरलीधर जेटले पंजे मकाले में फकत ग्रामर के लिहाज का सिंधी भाषा जो खासियतुन जो सुहणे नमूने जिक्र कयो आहे जेको हुन जूं खासियतूं आहिनि जेको हुन बि ओतिरियूं कयो कोन कयूं आहिनि क्रिएशन बि हिन पंहिंजे मकाले में तमामु सुहिणे नमूने ज़मीरी भेरूपण महरचंद मुंझी पियो आहे एक्चुअली हिननि जो जेको हू आहे तमामु सही लिखियो अथनि ऐं हिननि जो ॾाढो मुकमिल आहे कुल मिलाए करे ये तहकीकी मुकालो हर तरह से मुकम्मल है जान वधाईंदड़ है जैन डॉक्टर मुरलीधर जेटले बेशक दाद जो हकदार है बस मतलब वंडरफुल चयो मुझे पोयो त साहब पियो न मां सजो तरी पयो मां विच विच मां टुकड़ा टुकड़ा कढी पड़या ईसायो न अरे तो न ईसायो हो गई Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Yeah, and I thought that I'm a gun and clear son to volume number 82. I am. Yeah. Oh. I'm a good story. Yeah. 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 Yeah.
मां 63 में जॾहिं एडिनबरा यूनिवर्सिटी में हुउसि त उते मूं ग्रियर्सन जो ॾिसणु चाहियो त लाइब्रेरी में हुयुसि ऐं चयोमानि त भई तव्हांजे हुन में लिस्ट में लिखियलु आहे त मूंखे वॉल्यूमेट खपे साईं हिन खां पहिरीं कंहिं बि न पुछियो आहे ग्रियर्सन जे बारे में एडिनबरा यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी पोइ मुंहिंजो छा कयां चई एटिक में एटिक सम्झो था न सभ खां मथे एटिक में ॾिसजे वक़्तु उते ग्रियर्सन जा इहे वॉल्यूम पिया हूंदा ऐं सचो एटिक में ई हुआ पोइ मां 3-4 सीरियूं चढ़ी मथे वियुसि ऐं ॻोल्हे कढी आयुसि त मूं तॾहिं ग्रियर्सन जी वाक़फियत कई हुई वाधायूं तव्हांखे तव्हां 381 पना पढ़िया मूंखे यादि आहे लक्ष्मण कोमल कहिड़े भेरे ॿुधायो त ॿियो कंहिं वटि सेठ वटि त कुझु ॻाल्हि मौत निकिती त सेठ पंहिंजे पुट खे चयो त उहो पना खणी आया आहिनि पन्ना ऐं पेज अलॻि अलॻि आहिनि ख़ैर हींअर छा आहे हिन खां पोइ ॿियो थैंक यू सो मच फॉर द लवली कमेंट ऐं तव्हांजी कॉपी हिन खे मिली तव्हांखे तव्हां वटि आहे हिननि जी इहा कॉपी मिलणु खपे छाकाणि हुन में साराह छा सॼो जेटली साहिब जे पेपर जो थैंक यू सो मच हाणे पहिरीं ॻाल्हि इहा त अकाडमीअ पारां जेको मूंखे पेपर पहुतो हो उहो हैंड रिटन स्कैन कॉपी पहुती हुई उनजो प्रिंट आउट जॾहिं कढियो आप लिखे ख़ुदा पंहिंजे जी स्थिति में पहुची वियो त मूंखे इहा पूरी पूरी उमेद हुई हिन सेमिनार मां बिल्कुलु साफ़ ॻाल्हाए थो चवां त जेटले साहिब जहिड़ो विद्वान आलिम आलमी आलिम मां चवंदुसि इंटरनेशनल स्कॉलर मूंखे लॻो त मां उहो पेपर हिते मां पूरो ॿुधंदुसि ऐं आदत मुताबिक़ मां उन ते कमेंट्स कंदुसि पर जेटली साहिब जहिड़े आलिम जे पेपर खे एॾो कैज़ुअली खणी हिन पेज ते अचो हिन पेज ते अचो मूंखे दुख आई एम रियली पेन्ड अबाउट इट रोटी असां न बि खाधी ॿ ॾींहं त मां नथो सम्झां का तकलीफ़ थींदी असांखे असां सभु ठीकु आहियूं हरूभरू हरूभरू रोटीअ जे पुठियां न पओ नागपुर मां 20 कलाकनि जी जर्नी करे हिते मां रोटी खाइण न ईंदो आहियां टू बी वेरी फ्रैंक हेॾी वॾी स्कॉलर खे तव्हां 10 मिंट ॿिया पूरो पेपर मूंखे ॿुधाइण ॾियो लेट मी अंडरस्टैंड कयो छा थो चए मां कीअं सम्झां तव्हां जेको पेपर मोकिलियो मां तव्हांखे कॉपी खणी वियो मां ॾेखारियां हुन में छा थो तव्हां पढ़ी था सघो या कोई बि न मां कीअं पढ़ां मूंखे जेको माण्हू पढ़ी ॿुधायो उहो अदब बि माण्हू न हूंदो आहे हिकु दफ़ो वीचारो ईअं ई पढ़ी ॿुधाए उनखे इहे सभु अदब जा भाषा शास्त्री कुझु न उहो ॾाढी महिनत कई हुन माण्हू 2 कलाक पेपर खे इंटरप्रेट करण जी भई छा थो हैंड रिटन उहो बि स्कैन उहो बि प्रिंट आउट कढनि ऐं हिते मां जॾहिं मां पेपर ॿुधण थो चाहियां त यू जंप टू दिस पेज दिस पेज दैट पेज ऐं दैट टू टू अ स्कॉलर ऑफ द स्टेचर ऑफ जेटली असां ॿुधूं त सही न पूरो पेपर मां मूंखे दुख आहे वेरी आई एम रियली पेन्ड रियली पेन्ड अबाउट दिस कहिड़ो थो फ़र्क़ु पए रोटी अधु कलाकु पोइ खाधी अथनि मैटर मूंखे दुख आहे पोइ छो था कयूं सेमिनार न कयूं असां तव्हां पेपर असांखे घर में ॾियारे मोकिलियो असां घर में कमेंट्स लिखी मोकिलियूं तव्हांखे
मुख्य कड़ी बात है असली के पेपर में घना मानू अस आयो ईमानदारी से पेपर जगह घर वेने वरी वरी में पढ़ना है सेमिनार ही एकड़ो तरीको है जैसे हम पूरा पेपर बुधन है टू बी वेरी ऑनेस्ट सॉरी मा हार्श दिस तो सॉरी पर यार बिल्कुल सही गल मा ता जाओ और जेको मुके फ्रेगमेंटरी रीडिंग मा समझ में आई आ गालवा तो ग्रेयरसन 96 पेज सिंधी के लिए ये सोचने की गल ता सोचो तो सही एक अंग्रेज विद्वान जेको बोली को नहीं दी हुई वो ग्रामर को नहीं दो सिखी करे 96 पेज सिंधी ते डिस्कशन केवा एक ता सा सबनी को पढ़न का नंबर 2 असा गुजरेल 43 सालन में सिंधी ग्रामर ते बुनियाद कम कयो बुनियादी कम कयो वाचे करण का छो जो करे को जेनी सा पेपर पढो ता सिर्फ पेपर पढी ना नणा लेट अस फाइंड इट्स कंटेंपरेरी इंप्लिकेशंस और ग्रियर्सन अज का 150 साल पे रहा अगर सिंधी ग्रामर ते कम करे थे तो अज छा का अकादमी का एनसीपीएसएल कोई हो जे 10-15 विद्वान जी कमेटी ता अज जो सिंधी ग्रामर छोने में चेंजेस आए ना आए मुखे बुधा अज एक नौजवान सिंधी गालन पे आ अ ए उ जी जगह गाल थी ना विनोद हेडे अच विनोद तंकीद तो करे इने में उनके फर्क ही बिल्कुल कोन तो समझ में सफा कोन तो समझ में उनके फर्क मा बुधा असा जी के अदबी सर्कल्स में सिंधी गाले ता वरी पटीका ता कहे बिकड़े सामाजिक कार्यक्रम में राजनीतिक कार्यक्रम में जी सिंधी गाले पे घर में गाले पे बाहर पाड़न में गाले पे दिसो त सही सिंधी की केड़ी हालत कही तनु न असा ग्रामर के प्रॉपर्ली और उने प्रेजुडाइज काम ता के बाहर निकलो एक डीप गाल मा जाओ असा काई जी इंटेलेक्चुअल इंक्वायरी कहियो था द इंटेलेक्चुअल इंक्वायरी शुड नॉट बी सबसर्वियंट टू रिलीजियस और फिलोसॉफिकल और नेशनल थॉट जस्ते ऐसा इंदर करना से इंटेलेक्चुअल इंक्वायरी आ तो सिंधी संस्कृत में आई ना आई अरबन में आई ना आई ऐसा बिनी तरह सरदार के हिन्द तरफ और सरदार के हुन तरफ अबे ऐसा डिटेच्ड इंटेलेक्चुअल इंक्वायरी न था कहीं वेस्टर्न मानु का नॉन ग्रेयर सन के कड़ी कड़ी अच्छी पई हुई तो सिंधी अच्छी सिंधी ग्रामर पे लिखे इट वॉज डिटेच इंटेलेक्चुअल इंक्वायरी असा के उन करनो पंदो किथा किथे संस्कृत असा मुतासिर आयो किथा अरबी फारसी असा मुतासिर आयो किथा बुझो पर सिंधी जो छ सिंधी एकड़ी कंपोजिट बोली आए वेयर डिफरेंट एलिमेंट्स हैव बीन अब्सॉर्ब्ड तो वो कंपोजिट जो असा नेचर होने के असा के खोणो ना है असा बिल्कुल ही वी शुड नॉट लूज दैट कंपोजिट नेचर असा जे सिंधी बोली जो आए वो ही सिंधी लिपि जो बा है तो असा के ग्रहसन का ग्रहसन के पढ़ी ब कदम अगते वधी असा के कुछ चिंतन करनो पंदो को फिक्र करनो पंदो सोचनो पंदो और सिंधी ग्रामर के किथे बिठो आ की उने जो की नौजवान उने के छटन पे आता नथा छटन पे आ या बियो को खतरो अचियो तो सिंधु जी सिंधी और हिंदू जी सिंधी जो ब बोली थी में एक भाषा में ब बोली थी असा थेंदा पे वने धीरे धीरे तो ये जे के असा और चैलेंजेस है ये जे के खतरा है तो असा हिस्ट्री ऑफ सिंधी लैंग्वेज एंड स्क्रिप्ट जो सेमिनार पे हु पे आ तो सिर्फ हिस्ट्री के असा खंगाली कोन पे था इन हिस्ट्री जे को एनालिसिस कई पे था इन मा अज जी हना हन वक्त जी जमीन तैयार नसी त इंदर वक्त में सिंधी बोली या सिंधी भाषा किथे वनी बेंदी जेसते असै पूरो डिटेल में चिंतन न केवा तेसते माना तो समझा इन सेंड सेमिनार जो मकसद तो सब पूरो कर सकना से थैंक यू वेरी मच थैंक यू ग्रियर्सन जनी प्रपोजल दिनो सरकार के त सर्वे तो कया तो उन्हें प्रपोजल में 5 साल होने चाहिए मुझे लगा आखिर में उनके 27 साल लगा ए 5 साल का वो बड़ी बधाई उन्हें जी आस्ते आस्ते 27 साल उनके लगा इन्हें के कंप्लीट करा द एंटायर सर्वे ऑफ लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया लिमिटेशंस आन उन्हें में जो एग्जांपल उन्होंने नवाया हिकरी स्टोरी खड़ी उन्हें जी ट्रांसलेशन कही थी बाइबल मां स्टोरी खड़ी इन दैट कॉन्टेक्स्ट उन्हें वक्त जी जगह नॉलेज हुई जो उनमें एफर्ट विधो उन्हें ला तमाम सुठी हिकरी सर्वे कई असा अजा ताई उन्हें किस्म जी का सर्वे हिंदुस्तान में न कई है न कई प्रपोजल्स वटे आया है CIIL मैसूर वारन प्रपोजल दिनो पर वो कह कम जो न थियो एकरो त असि त सिंधी जा सोचू सिंधी सही इंडिया जो लैंग्वेजेस आन एन ए विच में हिन वक्त
110 या 110 लैंग्वेजेस आहिनि 110 जिन जी सर्वे थियणु खपे उहा असां न कई त कॾहिं थींदी केरु कंदो हिल ताईं तव्हां हिननि स्कॉलरशिप जी ॻाल्हि कई असां वटि को बि हिन वक़्तु अहिड़ो को कमिटेड लिंग्विस्ट न आहे जो इहा सर्वे खणण लाइ तयारु हुजे त जेको आसूदानी साहब इज़हार कयो दर्द जो पेन आई थिंक इट वॉज जस्टिफाइड इट्स वेरी वेरी जस्टिफाइड पर दर्द ख़ाली ग्रीनसन जे एनालिसिस जो न आहे दर्द आहे त भारत में कंहिंखे बि कंहिं बि ॻाल्हि जो दर्द न आहे इन माहौल में कयूं पिया बसि इहो छा थिए महिरबानी तव्हांजी ऐं तव्हांजी